থেকে উদ্ধার অবৈধভাবে মজুদ করে রাখা বিপুল পরিমাণ চেরাই কাঠ গোপন খবরের ভিত্তিতে অভিযান চালিয়ে প্রায় আড়াই লক্ষ টাকার চেরাই কাঠ উদ্ধার করল বন বিভাগের কর্মীরা শুক্রবার বিকালে উত্তর ত্রিপুরা জেলার ধর্মনগর মহকুমাধীন লক্ষ্মীনগর গ্রাম পঞ্চায়েতে ছ নম্বর ওয়ার্ডের চল্লিশ দ্রুণ এলাকায় অভিযান চালিয়ে একটি টিলা থেকে উদ্ধার করা হয় অবৈধভাবে মজুদ করে রাখা প্রায় দেড়শো ফুট চেরাই কাঠ জানা গেছে কদমতলা ফরেস্ট বিটের ইনচার্জ অভিজিৎ দাসের গোপন তথ্যের উপর ভিত্তি করে আজকের এই অভিযান চলে এমর্মে এসডিএফও অশোক পগত তিনি জানিয়েছেন অবৈধভাবে মজুদ করে রাখা বিভিন্ন সাইজের চেরাই কাঠ উদ্ধার হয়েছে আজ তবে কাউকে এই অভিযানে আটক করা যায়নি এমরমে বন আইনে একটি মামলা নিয়ে তদন্ত শুরু করেছে বন বিভাগের কর্মীরা यहाँ लक्ष्मी नगर के वार्ड नंबर सिक्स में कुछ टिम्बर स्टोर थी तो स्टाफ को पता लगा और स्टाफ के साथ में हमने अराउंड वन फिफ्टी सी एफ टी टिम्बर की है जो मतलब सीज की है और इसकी वैल्यूशन लगभग सर ढाई लाख अराउंड टू लैक् से टू पॉइंट फाइव लैक के आसपास इसकी वैल्यूएशन होगी आपके थ्रू मैं बार बार वही मैसेज बार बार कन्वे करना चाह रहा हूँ कि इस तरह की कोई भी इन्फॉर्मेशन हो किसी के पास भी कोई भी इन्फॉर्मेशन हो तो हमें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को दीजिए किसी भी स्टाफ को दीजिए ताकि हमारे पास में इंफॉर्मेशन होगी तो हम इस तरह का जो भी काम हो रहा है उसको रोक लगा सके धन्यवाद कितने वन फिफ्टी सीओ वो तो बोल दिया था ऑलरेडी आपका सर मेरा अशोक कुमार सर पता तो नहीं आपको अभी यही देखना पड़ेगा कि कहाँ से है थोड़ा सा एक बार इन्वेस्टिगेशन करते हैं आस की कहाँ से आइए कहाँ से नहीं आइए इस तरह का कब से स्टोर हो रहा है तो आज जैसे पता लगा सुबह ही पता लगा है तो अभी उसीलिए स्टाफ आया इन्वेस्टिगेशन करके थोड़ा सा पता है, है अभी तक तो कुछ भी नहीं पता लगता है क्योंकि ये किसी के घर में भी नहीं है